हंसी की बात है कि हम सब ने कभी ना कभी हिचकी करते हुए महसूस किया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये हिचकी क्यों होती है? ये दरअसल हमारे जिस्म की एक गैर इरादी हरकत है जो डायाफ्राम के अचानक सिकुड़ने की वजह से होती है। जब डायाफ्राम सिकुड़ता है तो वो अचानक फेफड़ों में दाखिल होती है और उसके साथ ही हमारी आवाज़ की नाली बंद हो जाती है, जिससे हुक की आवाज़ पैदा होती है। ये अमल मुख्तलिफ वजूहात की बना पर हो सकता है, जैसे तेज़ खाना, ज़्यादा गैस वाली मशरूबात पीना या कभी कभार जज्बाती हालत में आना। दिलचस्प बात यह है कि हुक का कोई ख़ास इलाज नहीं है, मगर कुछ लोग पानी पीने या सांस रोकने की कोशिश करते हैं। साइंसदानों का कहना है कि हुक का मकसद शायद हमारे जिस्म को किसी खतरे से आगाह करना हो, या ये एक कदीम आदत हो सकती है जो हमारे अजदाद में पाई जाती थी। तो अगली बार जब आप हुक करें तो सोचें कि ये सिर्फ एक आम हरकत नहीं बल्कि एक दिलचस्प साइंसी अमल है।